Morning, Amiens. Today I will teach you chapter 7, The Fox and the Crocodile. Long, long ago there lived a clever fox and his faithful friend the crocodile. बहुत समय पहले यहाँ पर एक चालाक लोमड़ी और उसका एक वफादार मित्र क्रोकोडाइल रहते थे. Food was often hard to find, so one day they decide to grow their own food. उनके लिए खाना खोजना बहुत कठिन था, तो उन्होंने अपना खाना ग्रो करने के लिए डिसाइड किया. First they grow some rice. The crocodile asked, how shall we share the rice? पहले उन्होंने चावल उगाए और क्रोकोडाइल ने पूछा, how shall we share the rice? हम अपना खाना कैसे शेयर करेंगे? You have all the parts that are growing under the ground, and I will take the part that is growing above the ground, said the fox. उसने कहा कि तुम धरती के अंदर का सारा पार्ट्स ले लेना, और फॉक्स ने कहा कि जो भी अबव द ग्राउंड के ऊपर उगेगा वो मैं ले लूँगा. When they pulled up the plants, the crocodile saw that the only roots grew under the top. जब उन्होंने प्लांट्स उगाए तो क्रोकोडाइल ने कहा कि रूट्स जड़ें केवल जड़ें ही धरती के अंदर हैं. द टेस्टी राइट सीड्स ग्रू अबव द ग्राउंड. जब चावल के बीज उसके धरती के ऊपर आने लगे, द कनिंग फॉक्स लाफ्ड एंड एट द राइस. और कनिंग फॉक्स हंसने लगा और उसने सारे चावल खा लिए. नेक्स्ट डे दे डिसाइड टू ग्रो पोटैटोस. अगले दिन उन्होंने आलू ग्रो करने के बारे में डिसाइड किया. व्हेन इट वॉज द टाइम टू हार्वेस्ट द क्रॉप, द क्रोकोडाइल सेड, दिस टाइम आई विल टेक टॉप द पार्ट. जब उसको चावल को When it was the time to harvest the crop, the crocodile said, this time I will take the top part. जब फसल उगकर तैयार हो गई तो क्रोकोडाइल ने कहा, इस बार मैं टॉप ऑफ द पार्ट में ऊपर का हिस्सा लूँगा. They dug up plants and crocodile was amazed to see all the potatoes lay beneath the ground. जब प्लांट्स उगने लगे तो क्रोकोडाइल बहुत खुश था कि सारे आलू उस ग्राउंड के ऊपर बिछे हुए हैं. द फॉक्स लाफ्ड आउट लाउड एंड एट द पोटैटोस बट द क्रोकोडाइल वॉज वेरी क्रॉस. और ये सब देखकर फॉक्स जो था वो हंस रहा था, जोर जोर से चिल्ला रहा था, और उसने सारे पोटैटोस खा लिए थे. देन दे ग्रू कोकोनट्स. द फॉक्स सेड, डिसाइड विच पार्ट यू वुड लाइक द आउटसाइड या इनसाइड. देन दे ग्रू. जब उन्होंने